तो हेलो फ्रेंड, कैसे आप सब लोग? आई होप यू आर एंजॉयबल। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल इंडियन टेक लवर्स। तो फ्रेंड, आप सबको मालूम है यार, मेरे हाथ में फ़ोन है, आप देख रहे हो क्या। तो फ्रेंड, इस फ़ोन का नाम है Redmi 3S Prime यार। बहुत अच्छा मॉडल था यार, 2016 का मॉडल है ये। तो फ्रेंड, इसका जो ना यार चार्जर वाला प्रॉब्लम था यार मेरे को, कि चार्जर ना इसका लूज़ करा था, पॉट है ना जिसके अंदर में जब मैं चार्जिंग लगाता था लूज़ है इसका, कभी करता कनेक्ट होता था कभी नहीं कनेक्ट होता था फ्रेंड्स। तो मैंने ना इसको दुकान में लेके गया यार, इसके लिए वो इसका पूछा पार्ट यार, और तो बोल रहे हैं यार 800-900 रुपये का पार्ट आएगा। तो यार मेरे को लगा यार इतना बहुत कॉस्टली है, इतना की फ़ोन की कीमत भी नहीं है, 4 साल पुराना हो गया, फिर भी बोल रहे हैं कि यार इतना पैसे लगेंगे इसमें। तो मैंने ना ऑनलाइन सर्च किया यार नेट पे, मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा बाद में यार। तो मैंने ऑनलाइन सर्च किया यार, और मैंने ऑर्डर भी कर दिया इसका पार्ट यार। बहुत सस्ता है पार्ट की कीमत, और कहाँ से मंगा आपको थोड़ी देर में बता ही दूँगा। तो मेरे पास कोरियर आ चुका है यार, तो इसको आप खोलूँगा और इसको फ़ोन के अंदर में खुद मैं करूँगा यार। ये पोर्ट है जो इंस्टॉल करूँगा, उसको निकाल दूँगा उसमें से। तो फिर देखते हैं कि कैसा ये वर्क करता है कि नहीं करता, जो ऑनलाइन मैंने मंगवाया है। तो बने रहिए आप वीडियो के साथ में, और वीडियो को पूरी एंड तक देख लेना यार। और अगर आप चैनल में नए हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना यार, और लाइक भी कर देना और शेयर भी कर देना। फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे वीडियो में। तो फ्रेंड, जैसे देख पा रहे हैं कि हमारे पास ये फ़ोन है Redmi 3S Prime, और ये रहा इसका पावर चार्जिंग के लिए लगा रहा हूँ मैं इसको। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा लूज़ है, देखो कि ये लूज़ है बहुत ज़्यादा। तो इसका जो कनेक्टर है, कनेक्टर की प्रॉब्लम देखो, अभी तो कनेक्ट भी नहीं हो रहा, कभी कभी हो जाता है कभी कभी नहीं भी हो रहा, कि इसका ये कनेक्टर की प्रॉब्लम है इसके अंदर में। तो हम इसको रिमूव करेंगे। इसको रिमूव करने से पहले हम लोग पार्ट की कर लेते हैं अनबॉक्सिंग, देख लेते हैं इसके अंदर में कैसा है। तो बहुत छोटा सा प्रोडक्ट है, लेकिन बहुत ज़्यादा इन्होंने बबल से रैप कर रखा है। पैकिंग तो भाई बहुत अच्छी की है। तो फ्रेंड, जो पार्ट है वो इतना सा पार्ट है, ये छोटा सा। तो फ्रेंड्स, ये रहा इतना सा पार्ट। जो पार्ट की कीमत है और वेबसाइट में आपको थोड़ी देर में आपको बता देता हूँ, मैं पूरी डिटेल देता हूँ इसकी मैं। जल्दी कर लेते हैं, वीडियो हो जाएगी लंबी नहीं तो फ्रेंड्स, ये है इसका कनेक्टर चार्जर वाला। तो फिर हम लोग इसको इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर में, इस फ़ोन के अंदर में। तो अभी इसको फ़िलहाल के लिए इसके अंदर रख देता हूँ डालकर, और करते हैं इसको साइड में, और फ़ोन को करते हैं ओपन।
थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो, आई होप यू एंजॉयड दिस वीडियो। तो फ्रेंड्स बता दो यार कि ये जो मैंने मंगवाया था, ये मैक्स बी की वेबसाइट से मैंने मंगवाया था 319 रुपये का यार। तो यार मेरे लिए बहुत यार फ़ायदेमंद था। इतना पार्ट यार बाहर से बहुत महंगा मिल रहा था, जबकि यार यहाँ पे सस्ता मिल रहा था। फ्रेंड्स आप भी यार मैक्स बी पर जाके उसको ले सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी आप इसको लाइक करना, अगर चैनल नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।